राजधानी पटना में मौसम में अचानक करवट ले ली है। तेज आंधी और झमाझम बारिश के साथ कई इलाकों में बड़े बड़े ओले गिरे हैं, जिससे दोपहर में ही अंधेरा छा गया। मौसम के इस बदले मिजाज ने लोगों को भीषण गर्मी से राहत तो दी है, लेकिन जनजीवन पर इसका असर साफ देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग ने पहले ही बिहार के करीब 15 जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया था। इसमें आंधी, बारिश और आकाशीय बिजली गिरने की आशंका जताई गई थी। पटना के साथ साथ किशनगंज, सुपौल, अररिया, पूर्णिया, खगड़िया में तेज बारिश दर्ज की गई है। कई इलाकों में पूरे दिन काले बादल छाए रहे। पिछले 24 घंटे के दौरान राज्य के कई हिस्सों में सामान्य से अधिक बारिश रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग के अनुसार 7 मई तक आंधी और बारिश का यह सिलसिला जारी रह सकता है, जबकि 8 मई के बाद मौसम साफ होने की संभावना है। पूरी खबर, पक्की खबर देखते रहिए कोशी आलोक पर।